हेलो गाइस। तो आज बात करते हैं कि बिडमेट से रिंगटोन कैसे लगाएं। तो आइए शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम अपने वो बिडमेट वाले ऑप्शन में चले जाएंगे। उसके बाद थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। उसके बाद जैसे ही ओपन हो जाएगा तो पहले हम जो फ्रंट पेज पे है उसी को लगा के आपको दिखाएंगे। तो पहले हम नीचे देखते हैं, बढ़िया सा नहीं है तो चलो उसी को पहले लगा के दिखाएंगे। अंदर चलते हैं। आपको इसको डाउनलोड करना पड़ेगा। ये ऐड वाले भी ना बहुत दिखाते हैं। आपको पहले इसको डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के बाद आप सबसे कम MB वाली पे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड हो जाने के बाद आप अपने डाउनलोड वाले ऑप्शन में जाएंगे और वहाँ पे क्लिक करेंगे। थोड़ा दिखाएगा नेट पर इशू है, तो आपको यहाँ पे जो साइड में 3 डॉट का जो ऑप्शन दिखा रहा है उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखा हुआ है सेट ए रिंगटोन। इस पर क्लिक करेंगे और आप किसी पे भी लगा सकते हो, अलार्म पे या नोटिफिकेशन पे या फ़ोन पे, आपकी जैसी मर्ज़ी वो लगा सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही। गुड बाय।